abortion, because if the septic abortion is not managed on the time, immediate need of time, the mother even can expire. Even mother may expire, because the sepsis will lead to severe hypotension, septic shock, which is called as septic shock. In ICU experience, we have seen many of the patients expiring as a death summary, septic shock. So definitely, it's immediate interventions are required for such kind of abortions, and usually it takes time. When the abortion occurs, after 5 to 7 days, mother does not attended by the doctors, or she has not gone for any of the clinical intervention, and finally she came to the hospital with a history of septic shock. Once the mother in the septic shock, it is very difficult to bring her out from the shock. So I said that is a very dangerous type of abortion. चलिए हम बात करते हैं इसके बारे में. सेप्टिक अबॉर्शन कौन सा हो सकता है? When any abortion associated with infection, it's called as septic abortion. जब भी कोई abortion जिसके अंदर patient को infection हो जाए, when the patient is having infection, तो अब हम उसको क्या नाम देंगे? We will call as a septic abortion. So definitely any mother, किसी भी mother को abortion की वजह से infection नहीं होना चाहिए. Otherwise आप उसका जो भी नाम है, incomplete, complete, सब कुछ हटा के you will add directly the septic abortion. चलिए अब हम बात करते हैं सेप्टिक अबॉर्शन के क्या क्राइटेरिया होंगे. व्हाट आर द स्पेसिफिक स्टैंडर्ड ऑपरेशंस, ऑपरेटिव प्रोसीजर्स, व्हाट आर द क्राइटेरिया, एसओपी फिक्स फॉर द गाइडलाइंस फॉर द सेप्टिक अबॉर्शन. कौन से पेशेंट को हम सेप्टिक अबॉर्शन के गाइडलाइंस में रखेंगे? सो लेट सी द क्राइटेरिया ऑफ द सेप्टिक अबॉर्शन. सो द क्राइटेरिया ऑफ सेप्टिक अबॉर्शन, फर्स्ट ऑफ ऑल, शी शुड हैव ए टेम्परेचर, द मदर should have a temperature more than 100 degree Fahrenheit, temperature 100 से ऊपर होना चाहिए. Number 2, the mother should have abdominal pain with bleeding. Mother should have the abdominal cramps भी कह सकते हो, और abdominal pain with heavy bleeding and foul discharge, foul discharge from the vagina, foul smelling आप जिसको कह सकते हो, foul smelling, brownish color का usually होता है, brownish color discharge from the vagina. So these are the three common criteria to keep any patient under the septic abortion. So these are the three common criteria to keep a patient under the septic abortion. Mother should have a foul smelling discharge from the vagina. She should have a temperature above 100 degree. She should have a abdominal pain with bleeding. So then only you will call the patient is having the septic abortion. Now, the septic abortion का जो patient आपके hospital में आएगा, how will you divide? How will you define that this patient need a admission in a normal ward या general ward? This patient required the admission in HDU, high definition, like highly definition unit, or you can say like a high divisional unit. And finally, which patient need interventions? Patient need a like inotrope support or close observation, cardiac monitoring. तो उसके criteria को भी हम पढ़ लेते हैं. Based on that, the septic abortion is divided into three different criteria. Like you can say grade 1, this is the ICU grading basically, grade 1, grade 2 and grade 3. इसको आप कैसे define करोगे? Grade 1 आप उस patient को septic abortion को बोलोगे when it is localized, when the infection is localized. Means the infection is within the uterine cavity. जब infection केवल कहां पर है? Uterine cavity में है, uterus में है, तो आपने उसको नाम दिया है localized infection, like metritis तक चला गया, वहां पर endometritis हो सकता है, metritis हो सकता है, उससे आगे नहीं गया है, then it is a localized infection, then you will call it a grade 1. Grade 2 आप किसको नाम दोगे? Grade 2 means regional infection. Now, what is this regional now? Regional means the patient is having self-meningitis, oophoritis,
ऑल दोज थिंग्स. सो पेशेंट को लाइक पीआईडी के जैसे सिम्टम्स यू कैन मेंशन लाइक दिस, पेशेंट इज हैविंग द सिम्टम्स ऑफ पीआईडी, पेल्विक इंफ्लामेटरी डिजीज. सो दैट इज द ग्रेड टू. सो इन्फेक्शन क्या हुआ, द इन्फेक्शन इज नाउ लेफ्ट द यूट्रस, यूट्रस को क्रॉस करके इट्स गोइंग टुवर्ड्स द फैलोपियन ट्यूब और यूट्राइन, सॉरी ओवेरियन एरियाज, दैट इज द ग्रेड टू. ग्रेड थ्री सबसे मोस्ट सीवियर, द हाइएस्ट सीवियर कंडीशन ऑफ सेप्टिक स्ट्रोक. ग्रेड थ्री में क्या होगा, ग्रेड थ्री यूजुअली इंडिकेट्स दैट पेशेंट इज गोइंग अंडर द स्ट्रोक. पेशेंट किस में जा रहा है, सेप्टिक स्ट्रोक में जा रहा है. पेशेंट इज गोइंग टू बिकम सीवियर, इसका मतलब होता है सिस्टमिक इन्फेक्शन. इट इज ए सिस्टमिक इन्फेक्शन. गिव मी द एग्जांपल्स. तो सिस्टमिक इन्फेक्शन का मतलब आप यहां पर कैसे डिफाइन करोगे, हाउ विल यू से दैट इट इज ए सिस्टमिक इन्फेक्शन. तो यहां पर सिस्टमिक इन्फेक्शन का मतलब पेशेंट विल हैव पेरिटोनाइटिस. सिस्टमिक इन्फेक्शन ग्रेड थ्री का मतलब है पेशेंट इज हैविंग पेरिटोनाइटिस, पेशेंट इज हैविंग ARF, एक्यूट रिनल फेल्योर. पेशेंट इज हैविंग एक्यूट रिनल फेल्योर, पेशेंट इज हैविंग पेरिटोनाइटिस. सो सच काइंड ऑफ इन्फेक्शन मतलब सिस्टमिक होता जा रहा है पूरा इन्फेक्शन. देन इट इज पेशेंट इज हैविंग हाइपोटेंशन. नाउ यू विल टेल इट इज ए ग्रेड थ्री सेप्टिक शॉक या ग्रेड थ्री सेप्टिक अबॉर्शन. दैट्स ऑल. सो दीज थ्री डिफरेंट क्राइटेरिया, जब दीज थ्री डिफरेंट ग्रेड्स आर डिवाइडेड फॉर दी सेप्टिक अबॉर्शन, ग्रेड वन, ग्रेड टू एंड ग्रेड थ्री. इन ग्रेड वन सेप्टिक अबॉर्शन इट विल बी ए लोकलाइज इन्फेक्शन. ग्रेड टू सेप्टिक अबॉर्शन इट विल बी ए रीजनल इन्फेक्शन, मतलब सराउंडिंग एरिया में होगा. ग्रेड थ्री में क्या होगा, ग्रेड थ्री के अंदर इन्फेक्शन जो होगा वो सिस्टमिक हो जाएगा, मतलब वहां पे पेरिटोनाइटिस होगा, एक्यूट रिनल फेल्योर होगा. ओके. सो इन सेप्टिक अबॉर्शन हमने अभी तक क्या चीजें डिस्कस किया, इन सेप्टिक अबॉर्शन वी हैव डिस्कस रिगार्डिंग द मीनिंग ऑफ सेप्टिक अबॉर्शन, कि जब भी कोई अबॉर्शन जिसमें पेशेंट को इन्फेक्शन होने लग जाए, जब कोई अबॉर्शन है पेशेंट को क्या होने लग जाए, इन्फेक्शन होने लग जाए, तो हम उसको सेप्टिक अबॉर्शन कहेंगे. सेप्टिक अबॉर्शन के क्या क्राइटेरिया होते हैं, कि पेशेंट शुड हैव ए टेम्परेचर, उसको फीवर होना चाहिए, पेशेंट शुड हैव ए एब्डोमिनल पेन प्लस ब्लीडिंग, प्लस पेशेंट शुड हैव ए फाउल स्मेलिंग डिस्चार्ज फ्रॉम द वेजाइना, देन यू विल टेल दैट पेशेंट इज हैविंग सेप्टिक अबॉर्शन. ऑलराइट. अब मैंने इसके ग्रेडिंग के बारे में डिस्कस किया, ग्रेड वन, ग्रेड टू एंड ग्रेड थ्री. सबसे सीवियर कौन सा था, ग्रेड थ्री. वहां पर पेशेंट को क्या होता है, सेप्टिक लाइक सिस्टमिक इन्फेक्शन होने लग जाता है, पेरिटोनाइटिस होने लग जाता है, पेशेंट इज हैविंग लाइक पेरिटोनियल फ्लूड कलेक्शन, पेशेंट इज हैविंग ARF, एक्यूट रिनल फेल्योर, सब काइंड ऑफ कंडीशंस. ओके फाइन. नाउ हाउ विल यू मैनेज दिस पेशेंट, लाइक व्हाई द सेप्टिक अबॉर्शन इज अकरिंग, पेशेंट को सेप्टिक अबॉर्शन होता क्यों है, पहले वो डिस्कस कर लेते हैं. व्हाट इज द एटियोलॉजी बिहाइंड दिस सेप्टिक अबॉर्शन. तो सेप्टिक अबॉर्शन के पीछे का एटियोलॉजी क्या हो सकता है, द एटियोलॉजी कुड बी लाइक दिस. Mismanaged, inevitable, or incomplete abortion. एक तो ये हो गया, mismanaged, inevitable, or incomplete abortion, or you can say illegal abortions. Illegal abortions. So illegal abortions also can cause the septic abortions. All right guys. अब septic abortion के chances कौन से patients में ज्यादा रहते हैं? The chances of septic abortion usually occurs when there is a late pregnancies. Whenever a mother like getting pregnant at the age of after 35, after 35 or 40. So in that case, if the abortion occurs, chances are high. Second point, if the mother is having other comorbidities, like mother is having diabetic, especially diabetic mellitus, uncontrolled diabetic, so the chances of infection definitely will be increased drastically. Mother is having uncontrolled hypertension, some other infects, mother is already having some other conditions like low immunity when the mother is HIV positive, or we can say Miller TB. On those cases, the chances of septic abortion will be increased. So guys,
अब सेप्टिक अबॉर्शन को आप मैनेज कैसे करोगे, हाउ विल यू मैनेज द सेप्टिक अबॉर्शन? सेप्टिक अबॉर्शन पेशेंट्स नीड क्लोज ऑब्जर्वेशन, दे नीड द क्लोज ऑब्जर्वेशन, दे नीड एंटीबायोटिक्स, रिपीट ब्लड इन्वेस्टिगेशन, लाइक सीबीसी, एलएफटी एंड आरएफटी एंड डेफिनेटली यूएसजी, पेल्विक यूएसजी. सो दिस काइंड ऑफ मैनेजमेंट्स आर रिक्वायर्ड फॉर द पेशेंट. So in case of when there is a septic abortion, आपने क्या किया, you have sent the patient blood culture. In case of septic abortion, what will your आपके treating criteria क्या होंगे? In the treating criteria, you will definitely need to send the blood culture because you need to recognize, आपको पता होना चाहिए कौन से bacteria grow कर रहे हैं वहां पे, gram positive हैं, gram negative हैं, anaerobic bacteria हैं. So इस case के लिए आपने उसका culture भेजा. कल्चर रिपोर्ट सेज दैट इट इज ए ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया. क्या है, ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है. व्हाट यू विल डू, आपको क्या करना होगा, आपको इमीडिएटली यू विल थिंक दैट द डॉक्टर विल प्रेस्क्राइब पेनिसिलिन कैटेगरी ड्रग्स. द ट्रीटमेंट विल स्टार्ट बेस्ड ऑन द पेनिसिलिन कैटेगरी एंटीबायोटिक्स. व्हेन यू फाउंड दैट इट इज ए ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया, आई विल नॉट गो इन द सो डेप्थ, then the doctor will definitely go for aminoglycoside. वो cover up करेगा किस चीज से, the doctor will cover with the aminoglycosides. aminoglycosides start करने से पहले what the doctor will see, the doctor will definitely see this one RFT, renal profile of the patient, LFT full form liver function test, RFT full form renal function test, renal function test. So aminoglycosides के example अमिकासिन, जेंटामाइसिन, तो ऑल द माइसिन कैटेगरी ड्रग्स. ऑल राइट, सो बिफोर स्टार्टिंग दीज अमाइनोग्लाइकोसाइड्स द डॉक्टर शुड बी कंफर्म दैट, बिकॉज इनका साइड इफेक्ट क्या होता है, दे कॉज रिनल फेल्यूर. सो द डॉक्टर शुड सी दी यूरिया प्लस क्रिएटिनिन लेवल. यूरिया और क्रिएटिनिन का लेवल डेफिनेटली नोट होना चाहिए. If it is so high, the doctor cannot give the aminoglycosides. If it is a anaerobic bacteria, if it is a anaerobic bacteria, definitely it need to be covered with the metrogyl, that is a metronidazole. Metronidazole, that's all. So these are the different treating criteria for the septic abortion patient. Guys. What is the complication of septic abortion? What is the complication of septic abortion? Septic abortion के क्या complication होंगे? Very simple. So definitely patient को होगा septic shock. Patient can be have like a death or multiple organ failure. Multiple organ failure, major thing. Multiple organ failure हो सकता है patient को, like renal failure, liver failure or heart failure. Patient can have the septic shock or finally patient can be have death. These are the different complications of the septic abortion. तो हमने septic abortion में क्या पढ़ा, gram positive bacteria हैं, penicillin category drug से cover हो सकता है, gram negative bacteria are there, it can be covered with the aminoglycosides. If it's the anaerobic bacteria, you can cover with the metrogyl dose. And we studied about the complications. Also, septic shock ka cause kya ho sakta hai? Mismanagement of the inevitable abortion, incomplete abortions, or some of the, most of the illegal abortions. Jab bhi koi abortion,
जब भी कोई डायलेटेशन एंड इवैक्यूएशन एक छोटे सेटअप में, छोटे सेटअप में अनस्टराइल लाइक प्रॉपर सेप्टिक लाइक असेप्टिक टेक्निक को फॉलो करके नहीं किया गया, तो डेफिनेटली पेशेंट को क्या होगा, पेशेंट विल हैव द सेप्टिक अबॉर्शन. ओके, सो सेप्टिक अबॉर्शन कंप्लीट होने के बाद अब हम डिस्कस करेंगे अगले टॉपिक के बारे में, दैट इज द मिस्ड अबॉर्शन. एक छोटा सा टॉपिक है हमारा मिस्ड अबॉर्शन. नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ मिस्ड अबॉर्शन गाइस? मिस्ड अबॉर्शन मींस लाइक, पहले इसके कुछ अलग सिनोनिम भी हैं, कुछ अलग अलग डिफरेंट नेम्स भी हैं. मिस्ड अबॉर्शन इज ऑल्सो कॉल्ड एज अर्ली फीटल डिमाइस, अर्ली फीटल डिमाइस, और यू कैन ऑल्सो टेल एज कॉल एज ए लाइक अनदर सिनोनिम इज साइलेंट मिसकैरेज, मिसकैरेज. सो मिस्ड अबॉर्शन, अर्ली फीटल डिमाइस और साइलेंट मिसकैरेज. ऑल राइट, दीज आर द थ्री डिफरेंट नेम्स फॉर द सेम पॉइंट. नाउ व्हाट इज द मिस्ड अबॉर्शन, किसे कहेंगे हम मिस्ड अबॉर्शन? व्हेन फीटस इज डेड inside the uterus, when fetus is dead inside the uterus and mother is unaware about fetal death. Kya hua? What happened? That is like fetus was dead inside the womb, maternal uterus में baby dead हो गया था, but unfortunately mother was unaware, mother को पता नहीं था, mother was unaware about the incident, mother was unaware about the fetal death, mother को पता ही नहीं चला. That is called as missed abortion. या देखिए यहाँ पर नाम भी आ रहा है silent miscarriage. Abortion का दूसरा नाम मैंने आपको initially बताया था miscarriage, and it is a silent miscarriage. Why it is silent? इट इज साइलेंट बिकॉज मदर इज अनअवेयर, मदर को पता नहीं है. किस चीज का पता नहीं है? कि अबॉर्शन भी हो चुका है, वहां पर बेबी डेड हो गया यूट्रस में. दैट इज कॉल्ड एज मिस्ड अबॉर्शन. अब मिस्ड अबॉर्शन जब मैंने यहां पर बोला, आई टोल्ड यू दैट कि मदर को नहीं पता, मदर इज नॉट अवेयर. एक चीज तो है यहां पर, मदर वे हैव द brownish discharge, the fetus dead होगा, तो placental side से there is a, usually once the placental becomes started to necrotize, the placenta necrotize होने लग जाता है, tissues damage हो जाते हैं, पूरे dead होने लग जाते हैं, then there will be a brownish discharge from the uterine cavity, brownish discharge, please note that one. इसके अलावा जब when the patient visit to the hospital, what are the basic ideas, what are the basic points will be noted? No fetal movement. क्या रिकॉर्ड नहीं होंगे? फिटल मूवमेंट नहीं होंगे. नो एफ एच एस, फिटल हार्ट साउंड विल बी, फिटल हार्ट साउंड विल बी अब्सेंट. नंबर टू पॉइंट, सॉरी नंबर थ्री पॉइंट, वेरी इंपॉर्टेंट, ऑल द सिम्टम्स ओ प्रेग्नेंसी स्टार्टेड टू सेटल. आप ऐसा कह सकते हो कि जो भी प्रेगनेंसी से रिलेटेड उसके बेसिक सिम्टम्स थे मदर को, लाइक मदर वॉज अर्लियर हैविंग नोजिया वॉमिटिंग, मदर वॉज लाइक हैविंग दी लाइक हैवीनेस ऑफ द बॉडी, अब्डोमिनल गर्थ बढ़ रहा था, लाइक फंडल हाइट वॉज इंक्रीजिंग, एंड सी वॉज हैविंग द फ्रिक्वेंसी ऑफ यूरिनेशन, she was having anorexia, all the symptoms of pregnancy started to settle down. So basic symptoms of pregnancy will started to settle down. Why? Because the pregnancy was already ended up. Pregnancy se related kya tha? Wahan par fetus tha. Fetus is dead now. Progesterone level is decreased. HCG is already decreased. Estrogen level is also decreased. So the hormones settle down hone lag jate hain. To mother ke jo physical symptoms hain, wo bhi kya hone lag jayenge? Settle down hone lag jayenge. All right. Yahi sare symptoms yahan par milenge related to the
miss abortion. So what you will found, no fetal movement, brownish discharge would be there, no fetal heart sound, and all the symptoms related to the pregnancy will be settled down. These are the basic symptoms regarding the miss abortion. Now, once the fetus is already dead, what you will do now? Ab is case mein aap kya karoge? Same thing. There are two points, depend upon the parents' wish. Jo couples hai, unki wish pe depend karega. They wanted to go for a spontaneous abortion. Like naturally baby ko within 2-3 days or 4 days mein expulsion hone ka wait karenge either. Or they can go for the clinical management. Clinical management mein same wahi dilatation and evacuation or dilatation or curettage. If the baby is expired very recently, if the baby is expired, a missed abortion occurs very recently, we can go for mini labor. Mini labor is preferred. Please note, if the fetus is expired or if the abortion has occurred very recently, we can go for mini labor after 12 weeks. But the point is, in case of old miscarriage, oxytocin generally doesn't support so much, then the doctor has to go for dilatation and evacuation. There's no options left for them and they have to go for dilatation and evacuation. In case of old abortions, like the fetus was really expired from many days ago, like more than a week it has closed, then the doctor has no other options. They have to go for, first they need to dilate the cervix with the Haggar dilators. Once they dilate the cervix, they need to evacuate the conceptual product. That's all. So that is the basic management. In generally, in this case, in this mismanagement, abortion management also, the doctor will definitely prefer to give antibiotics for 3 to 5 days. Oral antibiotics for 3 to 5 days to prevent the risk of septic abortion. So dear students, I think you have very well understood about the silent miscarriage or early fetal demise or missed abortion. Ye ek aisi situation thi yahan par fetus was dead, it was inside the maternal womb, andar hi tha baby, but mother was unaware. She was really unaware about the fetal death. She was not having the fetal movements and she was feeling that jo bhi pregnancy mein mujhe changes the, everything is now coming settled down, yeah, it's coming down, then she will visit to the doctor. And on examination, the doctor will find out that the fetus is really dead. The fetal heart sound is absent. Then I told you the choice will be the parents. Either they have to wait for a few days for the normal abortion, or they have to go for a dilatation evacuation or dilatation or curettage. That's it. Now here, please don't forget that the silent miscarriage, missed abortion, early fetal demise, these all are different names. Sare ek hi abortion ke different alag alag name hain. Haan, yahan pe ye wala word hamare dobara repeat hua tha, early fetal demise wala, early fetal demise and blighted ova. Early fetal demise abhi humne clear kiya tha, blighted ova humne initially padha bhi tha. Once again I am repeating here, blighted ova or early fetal demise में आपने यहां पर आप क्या difference feel किया? early fetal demise में अभी just now आपने observe किया कि sir fetus is dead, fetal tissues are present. Where it is present? In uterus. Okay, ये तो हो गया हमारा early fetal demise. अब blighted ova के बारे में आपने क्या define किया था वहां पर? Blighted ova में आपने बोला था कि gestational sac was present, but most important, fetal tissues और आप कह सकते हो development
इज अब्सेंट या वाज अब्सेंट, मतलब बेबी अभी स्टार्टिंग स्टेज में था, मतलब कहते हैं ना कि लाइक अ वेरी अर्ली प्रेगनेंसी, लाइक एम्ब्रियो स्टेज आई कैन से, लाइक जस्ट स्टार्टिंग ऑफ इम्प्लांटेशन, वंस इमीडिएटली द ओवम वाज लाइक फर्टिलाइज ओवम वाज, जो मोरूला स्टेज था वहां पर इम्प्लांट हुआ, अभी फीटस की तो कोई बात ही नहीं हुई, एम्ब्रियोलिक पीरियड में चल रहा था। हाँ, पॉसिबली यहां पे एक चीज हो सकता है, योक्सेक, योक्सेक मे और मे नॉट, दिस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, योक्सेक वहां पर प्रेजेंट हो भी सकता है ना भी हो। तो एक ऐसा सिचुएशन जहां पे गेस्टेशनल सेक, द गेस्टेशनल सेक इज प्रेजेंट इन द यूट्रस, gestational sac is present in the uterus but there is no fetal tissues, वहां पर fetal tissues अभी नहीं बने हैं। Yes, possible एक चीज हो सकता है वहां पर, किस चीज के बारे में, that is like yes, the situation is like this, yolk sac can be present, ये जो yolk sac है ये present हो सकता है, इसके बारे में भी I mention clearly, may or may not, हो सकता है yolk sac अभी बना ही नहीं हो, that's all, that is called as blighted ova, हम उसका क्या नाम देंगे, blighted ova। तो आपने early fetal demise में क्या समझा, कि यहां पर fetus के content present है, fetal tissues are really present, वो dead है वो अलग बात है, but blighted ova means fetal tissues are still not at present, मतलब वो बने ही नहीं है, only gestational sac is present, that's all, ये difference था between the blighted ova and early fetal demise, that's all। So guys, through this point we have studied regarding the missed abortion, silent miscarriage or early fetal demise. So under the spontaneous abortions, under the point of spontaneous abortion, the last point which is remaining, that is the recurrent abortion or habitual abortion. Till now under the spontaneous abortion we have studied regarding the threatened abortion, we have studied regarding the inevitable abortion, incomplete abortion, complete abortion, septic abortion and missed abortion. So the last point jo hamare liye baki hai, that is the recurrent abortion. Guys, recurrent abortion is also called as habitual abortion. All right, let's start this point now. What is meaning of habitual abortion? Why would कौन से conditions में इसको हम habitual abortions बोलेंगे? Let's start now. See, यहां पर name suggests habitual abortion. Habitual का मतलब क्या हुआ? Frequently, very often this abortion is occurring to the female. So very simple definition for the habitual abortion is when there is a continuous three or more than three abortions. जब लगातार किसी भी female के अंदर तीन या तीन से भी ज्यादा लगातार current continuous abortions हो रहे हैं, तो हमें उसको क्या बोलना पड़ेगा? Habitual या recurrent abortion. When the abortion is continuously for three times or more than three times, then it is called as habitual abortion or recurrent abortion. When a female have continue three or more than three abortion, then it's called as recurrent abortion. Then it is called as recurrent abortion. Now, अब हमें यहां पर यह डिस्कस करना होगा कि why the female is having recurrent abortion. पहली बात तो रिकरेंट अबॉर्शन क्यों हो रहा है, फर्स्ट पॉइंट वी नीड टू रिकॉग्नाइज दैट। सेकंड पॉइंट, व्हाट इज द मैनेजमेंट ऑफ दिस रिकरेंट अबॉर्शन, हम इसको ट्रीट कैसे कर सकते हैं, ये सब चीजें हमें यहां डिस्कस करनी होंगी। सो आई थिंक द डेफिनेशन इज क्लियर,
ओके लेट्स सी द कॉज. सी यहां पे एक क्वेश्चन मैंने इनिशियली शुरुआत में व्हेन आई वाज टीचिंग यू द इटियोलॉजी ऑफ ओवरऑल अबॉर्शन वहां पे भी मैंने आपको ये पॉइंट क्लियर किया था. अगेन आई एम क्लियरिंग कॉज ऑफ अबॉर्शन कॉज ऑफ रिकरेंट अबॉर्शन फर्स्ट लाइक इन फर्स्ट सेमेस्टर तो गाइज फर्स्ट सेमेस्टर में रिकरेंट अबॉर्शन का क्या कॉज है अगर इसमें पूछे तो द मोस्ट कॉमन इज इडियोपैथिक प्लीज रिमेंबर मतलब अननोन कॉज ये भी क्वेश्चन था कि फर्स्ट सेमेस्टर में रिकरेंट अबॉर्शन का क्या मोस्ट कॉमन कॉज है. वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्लीज नोट कीजिए यहां दो क्वेश्चन आएंगे. फर्स्ट सेमेस्टर में इन द फर्स्ट सेमेस्टर व्हाट इज द मोस्ट कॉमन कॉज ऑफ रिकरेंट अबॉर्शन इट इज इडियोपैथिक मोस्ट प्रोबेबली शायद मुझे जहां तक मेरा नॉलेज यहां पर कहता है इट वुड बी क्रोमोसोमल या यू कैन से लाइक जर्माइनल डिस्क डिफेक्ट probably that is the reason but ye jo chromosomal abnormalities hoti hain they are very very difficult to diagnose so that could be the reason so finally they have mentioned jab koi pata nahi hota they mention just like idiopathic to kya pata lagaya unhone ki ye idiopathic hai but ab hamare yahan shuru hota hai in second trimester ye bhi important question hai in second trimester most common cause of recurrent abortion is cervical incompetency. What is the most common cause? Cervical incompetency. You can say anatomical defect, but anatomical defect may if you wanted to go for a specific point, you can go for cervical incompetency. So guys, ye bhi yaad rakhna. मैं आप यहां पर बात किस चीज की कर रहा हूं सेकेंड ट्राइमेस्टर में रिकरेंट अबॉर्शन का मोस्ट कॉमन कॉज क्या है. योर आंसर विल डायरेक्टली गो टू दी सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंसी. यहां पे एक तीसरा क्वेश्चन द थर्ड क्वेश्चन ऑल्सो कैन बी अकरिंग वो ये है कि सिंपली वो यहां पे आपको ट्राइमेस्टर नहीं दे एग्जाम के अंदर सिंपली द एग्जामिनर आस्क यू लाइक व्हाट इज द मोस्ट कॉमन कॉज ऑफ रिकरेंट अबॉर्शन व्हाट इज द मोस्ट कॉमन कॉज ऑफ रिकरेंट अबॉर्शन. अब यहां पर आप कंफ्यूज हैं यू आर थिंकिंग कि ना तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर बोला एग्जामिनर ने ना सेकंड ट्राइमेस्टर बोला व्हाट इज द आंसर. सो योर आंसर विल बी सेम सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंसी. सो डोंट बी कंफ्यूज आपको ट्रैप नहीं होना है यहां पे. इंस्टेड ऑफ ट्रैपिंग योर सेल्फ जस्ट आंसर सिंपली सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंसी दैट्स इट. सो ये हमारा कोज क्लियर हुआ. सो गाइज रिकरेंट अबॉर्शन के कोज सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंसी हो सकता है एडियोपैथिक भी हो सकता है उसके अलावा एंडोक्राइन कोज भी हो सकते हैं देन लाइक दिस इज वेरी रेयर दिस वन इज द चांसेस. आई अर्लियर जैसे मैंने आपको इटियोलॉजी में डिस्कस किया था एबीओ इनकॉम्पेटिबिलिटी like A blood group and O blood group. O for the wife, A for the husband. They have a like incompatibility, like unka blood kahin na kahin aapas mein match nahi hota. The study says that they also have the chances of abortion. So like recurrent abortion ke causes mein ABO incompatibility ho sakta hai. Endocrine factors mein kya ho sakta hai? Endocrine mein ya to diabetic mellitus ya usse bhi jyada khatarnak ho sakta hai thyroid disorder. थायरॉइड डिसऑर्डर्स में आपको मैंने आपको बताया था एंटीबॉडी फॉर्मेशन द बॉडी स्टार्टेड टू फॉर्म द एंटीबॉडीज अगेंस्ट द फीटस एंड इट विल स्टार्ट टू रिजेक्ट दैट काइंड ऑफ फीटस. सो एंटीबॉडी फॉर्मेशन इज द हाई चांसेस इन केस ऑफ थायरॉइड ग्लैंड डिसऑर्डर्स. ऑलराइट ये कुछ डिफरेंट इटियोलॉजिकल फैक्टर्स थे बिहाइंड द रिकरेंट अबॉर्शन. किसके पीछे? रिकरेंट अबॉर्शन के पीछे. रिकरेंट अबॉर्शन में मैंने आपको क्या बताया इन द रिकरेंट अबॉर्शन द फीमेल इज हैविंग कॉन्सिक्वेंटली बैक टू बैक थ्री और मोर देन थ्री अबॉर्शन दैट्स इट.
हेयर, यहां पर फीमेल इज रियली कंसर्न्ड अबाउट हर फ्यूचर बिकॉज द जनरेशन गैप वुड बी अकरिंग. शी हैड ए थ्री कंसेप्शन एंड तीनों के तीनों बेकार हो गए, एवरीथिंग इज एक्सपेल्ड आउट, सो द कपल कुड बी डिप्रेस्ड. Now they need a clinical support, they need the medical interventions. Okay. Now, how will you manage this recurrent abortion? आप इस recurrent abortion को manage कैसे करोगे? The recurrent abortion should be managed, based on the etiological factors. Like, if you say like idiopathic, there's no treatment. आप क्या करोगे इसमें? No treatment. Because you didn't diagnose, you didn't gone through that cause of disease, then how will you do the treatment now? Simple conservative management. For endocrine, we can control the diabetic mellitus, or we should manage the thyroid hormones. Now, what is the management of cervical incompetency? Cervical incompetency का आप क्या management करोगे? जैसा मैंने आपको earlier explanation भी दिया था etiological factors में. Again, I am repeating. What is the meaning of cervical incompetency? Guys, cervical incompetency का मतलब होता है failure of the retentive power of the cervix. Cervix की hold करने की जो capacity होती है उसका failed हो जाना. All right. अब doctor को कैसे पता चलेगा कि patient को cervical incompetency है? ये भी पता होना चाहिए आपको. How the doctor will know that patient is having cervical incompetency? वो चीज मैं आपको बता देता हूं. Diagnosis of cervical incompetency. How to diagnose cervical incompetency? तो उस केस में हमारे पास क्या हो सकता है options? We have the options like number one, we can use the Haggar dilator. नंबर 8. इनके अलग अलग साइज आती है, लेंथ भी डिफरेंट होती है, 8, 10, 12. ओके. और वी कैन यूज दी फॉलिस कैथेटर फिल्ड विद 1 ml सेलाइन. सो वी कैन यूज दिस टू ट्रिक्स, कोई सी भी ट्रिक हम यूज कर सकते हैं. सो Haggar dilator आपने लिया, क्या साइज था उसका, नंबर क्या था, नंबर 8. इफ इट इज इंसर्टेड, इफ इट इज, बोथ के बारे में बात कर सकते हैं. आपने फोलिस कैथेटर इन्फ्लेट किया, आपने ल्यूमन में कितना लाइक बेसिकली सेलाइन पुश किया, 1 ml सेलाइन, मतलब थोड़ा सा बेलून है वो इन्फ्लेट हुआ हल्का सा, या आपने Haggar dilator यूज किया, कितने नंबर का, 8 नंबर का. If both the instruments, दोनों में से कोई भी चीज, if it is inserted in cervix without any resistance, this is the important line. आप note कर सकते हो इस चीज को, without any resistance. अगर ये uterus के अंदर, अगर आप cervix के अंदर आप ये insert कर पा रहे हो, you can insert very easily without any resistance, then it's indicating poor cervical muscle strength. मतलब जो cervix की जो muscles हैं उनकी strength कैसी है, weak है, कमजोर है. मतलब आपने क्या काम किया, Haggar dilator आपने vagina के through cervix में insert किया, वो easily without any resistance अगर जा रहा है, या Foley's catheter 1 ml saline आपने inflate करके balloon में rocks को अगर आपने insert किया, अंदर push किया vaginal area में, without resistance अगर वो भी जा रहा है,
सिंपली स्ट्रेट फॉरवर्ड इट इज गोइंग टू द यूट्राइन कैविटी, इट मींस डेफिनेटली सर्विक्स कैसा है, ओपन है, सर्विक्स इज नॉट हैविंग एनी मस्कुलर पावर, एनी रेजिस्टेंस इज नॉट देयर, दैट इज कॉल्ड एज सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंसी. दैट्स अ वेरी सिंपल वे टू डायग्नोस द सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंसी. ऑलराइट, अब हम बात करेंगे किसके बारे में, रिगार्डिंग द मैनेजमेंट ऑफ दिस सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंसी और रिगार्डिंग द मैनेजमेंट ऑफ रिकरेंट अबॉर्शन. नाउ जब रिकरेंट अबॉर्शन होगा तो क्या, लाइक व्हेन ए पेशेंट इज हैविंग रिकरेंट अबॉर्शन, एक ऐसा पेशेंट जिसके अंदर क्या है, सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंसी है, और पेशेंट हॉस्पिटल में आता है और उसको लेबर हो लाइक अबॉर्शन होता है, तो डॉक्टर को क्या देखने को मिलेगा. द डॉक्टर जब क्लिनिकल एग्जामिनेशन करेगा, पर वेजाइनल एग्जामिनेशन, देन ही विल फाइंड आउट दैट द एमनियोटिक फ्लूइड या एमनियोटिक कैविटी या फीटल बॉडी ऑर्गन्स आर दे आर जस्ट बंपिंग आउट फ्रॉम द सर्वाइकल रीजन. मतलब वेजाइना में आपको एमनियोटिक कैविटी फील होगा, वेजाइनल फ्लूइड, वेजाइनल एरिया के अंदर एमनियोटिक फ्लूइड भी फील हो सकता है, या बेबी के जो भी पार्ट्स हैं वो आपको पुश आउट डाउन मिलेंगे, पुश डाउन मिलेंगे कहां पर, वेजाइनल रीजन के अंदर. दैट मींस दैट सर्विक्स इज रियली नॉट होल्डिंग एनी ऑफ द कंसेप्चुअल प्रोडक्ट, द सर्विक्स साइड इज नॉट रेडी टू होल्ड एनी ऑफ द प्रोडक्ट. ऑलराइट, तो वो आपको लिए एक इंडिकेटर मिल गया, साइन पोस्ट हो गया, किस चीज का, पुअर सर्वाइकल कैपेसिटी. चलिए मैनेजमेंट पे चलते हैं. सो मैनेजमेंट ऑफ सर्वाइकल ओके, इसका एक सिंपल सा मैनेजमेंट होगा, दैट इज द सर्कलेज ऑपरेशन. हाँ गाइज, एक और चीज याद रखिए, सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंसी की जो इडियोलॉजी है कि क्यों ऐसा क्या हुआ उस सर्विक्स में कि वो लूज हो गया, व्हाई द सर्विक्स इज बिकम इनकॉम्पिटेंट, उसके रीजन होते हैं फ्रिक्वेंट डीएनसी. मैंने आपको कहा था अर्लियर कि डायलिटेशन एंड क्यूरेटेज ये हेल्दी नहीं है मदर, इट्स नॉट सेफ फॉर द मदर. फ्रिक्वेंट डायलिटेशन एंड क्यूरेटेज कैन कॉज, बिकॉज आप सर्विक्स को खुद बार बार डायलेट कर रहे हो और आप उसको लाइक एरिया को क्लियर कर रहे हो, सर्विक्स अपने पावर को लूज कर देगा, तो फ्रिक्वेंट डायलेटेशन एंड क्यूरेटेज. फोदरगिल ऑपरेशन किस चीज के लिए कर रहे थे, फोदरगिल ऑपरेशन वॉज डन फॉर दी लाइक वॉट इट वॉज डन फॉर दी लाइक इनकॉम्पिट, लाइक वॉट आई कैन से, when the vaginal septum is like closed, like you heard about the, well, the like yeah, the simple word is like the congenital disorders of the newborn babies, the congenital disorders of the young females, that is the like imperforated hymen, the word usually used as a imperforated hymen, or the conditions like the uterine abnormalities, we have studied about the septate uterus और क्लोज सर्वाइकल ओवस, ऐसी कंजेनेटल कंडीशंस, या आप ऐसा बोल सकते हो लाइक या मुलेरियन डक्ट डिफेक्ट, यू कैन यूज द वर्ड मुलेरियन डक्ट डिफेक्ट, जहां पे यूट्रस के बीच में एक सेप्टम प्रेजेंट हो, या एक ऐसी कंडीशन जहां सर्विक्स के अंदर भी एक सेप्टम प्रेजेंट हो, एक जैसे सपोज लाइक दिस स्ट्रेट सेप्टम इज प्रेजेंट और द वेजाइनल ओपनिंग इज ऑल्सो नॉट कंप्लीट, तो उस सिचुएशन में आपको क्या करना पड़ेगा, यू आर जस्ट परफॉर्मिंग ए रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी विद द हेल्प या विद द नेम ऑफ फोदरगिल ऑपरेशन. सो ऐसे सिचुएशन में आप क्या करोगे, जब फोदरगिल ऑपरेशंस करोगे, ये ऑपरेशंस भी लीड करता है, दिस ऑपरेशन आल्सो विल लीड टू द पुअर सर्वाइकल मसल स्ट्रेंथ. ओके, तो दो पॉइंट हो गए हमारे पास, फोदरगिल ऑपरेशन, फ्रिक्वेंट डीएनसी, उसके अलावा एक और रीजन हो सकता है, इट कैन बी कंजेनाइटल. सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंसी क्या हो सकता है, बाई बर्थ भी मदर को, सॉरी फीमेल को हो सकता है, कंजेनाइटल डिसऑर्डर ऑल्सो. नेक्स्ट वन इज दी लाइक प्रेसिपिटेट लेबर, प्रेसिपिटेट लेबर. नेक्स्ट
एडवांस एज ऑफ प्रेगनेंसी, व्हेन द फीमेल एज इज ऑलरेडी लाइक 35 प्लस लाइक 40-45, तो ऑब्वियसली वहां पर मसल स्ट्रेंथ कम होगा सर्विक्स का, एडवांस एज ऑफ द प्रेगनेंसी. फाइन, सो दीज आर द डिफरेंट रीजन, ये कुछ कॉमन बताए हैं मैंने, और भी बहुत सारे रीजन हैं किस चीज के, सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंसी के. दीज आर द डिफरेंट इटियोलॉजिकल फैक्टर बिहाइंड दी सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंसी. चलिए अब हम इसको मैनेज कैसे करेंगे. मैनेजमेंट की पॉइंट की बात मैं ऑलरेडी आपसे स्टार्ट किया था. आई टोल्ड यू दैट सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंसी कैन बी मैनेज विद द हेल्प ऑफ सर्कलेज ऑपरेशन, विद द हेल्प ऑफ सर्कलेज ऑपरेशन. नाउ व्हाट इज द सर्कलेज ऑपरेशन, व्हाट इज द डिफरेंट टाइप्स, उन सब के बारे में बात कर लेते हैं. गाइस, हियर व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सर्कलेज. सर्कलेज मींस नथिंग, सर्कलेज मींस जस्ट सूचरिंग और बाइंडिंग द सर्विक्स, लोअर सर्वाइकल मसल्स, जो सर्विक्स का जो लोअर टिप है उसको सूचर करना है, उसको बाइंड करना, दैट इज कॉल्ड सर्कलेज ऑपरेशन. फाइन, सर्कलेज ऑपरेशन यूजुअली इट इज डिफाइंड इन लाइक द टू कॉमन मेथड्स. देर आर सर्कलेज ऑपरेशन की दो कॉमन मेथड्स होती हैं. नंबर वन, शिरोडकर सूचरिंग. इट वॉज द शिरोडकर सूचरिंग वॉज इंट्रोड्यूस इन 1954. एंड नेक्स्ट इज द मैकडोनाल्ड सूचरिंग. ये दो अलग अलग डिफरेंट मेथड्स हैं. मैकडोनाल्ड सूचरिंग वॉज इंट्रोड्यूस इन 1962 to 63. ऑल राइट, नाउ चलिए अब हम बात करते हैं. अब यहां पे आपके लिए क्वेश्चन है, विच इज द मोस्ट प्रिफर्ड या मोस्ट वाइडली यूज्ड मेथड. कौन सी मेथड ऑब्स्टेट्रिक्स में, सर्कलेज ऑपरेशंस में सबसे ज्यादा यूज होती है, सेफ होती है, कम ब्लड लॉस होता है? मैकडोनाल्ड. प्लीज इसको अच्छे से क्लिक कर लेना. क्या बोला मैंने, मोस्ट वाइडली यूज्ड मेथड, सबसे ज्यादा ये मेथड यूज होती है, दैट इज द मैकडोनाल्ड. एक और पॉइंट, लेस टाइम कंज्यूमिंग होता है प्रोसीजर में. नेक्स्ट वन, लेस ब्लड लॉस, लेस ब्लड लॉस, लेस चांस ऑफ टिश्यू डैमेज. टिश्यू डैमेज के चांस कम होते हैं, ब्लड लॉस कम होता है, प्रोसीजर में टाइम कम लगता है, मोस्ट वाइडली इसीलिए इसको ज्यादा यूज किया जाता है. सो आज के टाइम में जो सबसे प्रिफर्ड मेथड है वो कौन से हो गया अब हमारे लिए, दैट इज द मैकडोनाल्ड सूचरिंग. ऑल राइट, तो मोस्ट वाइडली यूज मेथड इज द मैकडोनाल्ड सूचरिंग. ऑल राइट, सो गाइस सर्कलेज ऑपरेशन में किया क्या जाता है, व्हाट दे विल डू इन द सर्कलेज ऑपरेशन. इन सर्कलेज ऑपरेशन दे विल सूचर लोअर, सूचर लोअर पार्ट ऑफ सर्विक्स. क्या करेंगे, सर्विक्स के लोअर पार्ट को सूचर करेंगे. नाउ व्हाट इज द टाइमिंग, कब हम सूचर करेंगे इस चीज को, वी विल सूचर अराउंड 12 टू 14 वीक्स ऑफ प्रेगनेंसी. हमें सूचर कब करना होगा, वी हैव टू सूचर अराउंड 12 टू 14 वीक ऑफ प्रेगनेंसी. नेक्स्ट, रिमूव द सूचर एट 37 वीक ऑफ प्रेगनेंसी, मतलब फुल टर्म होते ही. वंस द बेबी इज फुल टर्म, द डॉक्टर विल रिमूव द सूचर्स एट द 37 वीक ऑफ प्रेगनेंसी और इवन बिफोर. प्लीज नोट डाउन दिस पॉइंट ऑल्सो, इवन बिफोर इफ लेबर पेन स्टार्ट. If the labor pain started earlier, अगर लेबर पेन जल्दी शुरू हो गया, मान लीजिए 32 वीक पे शुरू हो गया, प्री टर्म है,
तो ऐसा तो है नहीं, नो नो वी विल नॉट रिमूव द सूचर्स, यू हैव टू गो फॉर 37 वीक, नॉट लाइक दैट, यू हैव टू रिमूव द सूचर्स इफ द मदर कम्स टू द हॉस्पिटल इमीडिएटली विद द हिस्ट्री ऑफ लेबर पेन एंड विद द हिस्ट्री ऑफ सर्कुलेज ऑपरेशन. द फर्स्ट प्रायोरिटी लेबर को कंटिन्यू करने से पहले आवर फर्स्ट प्रायोरिटी शुड बी रिमूव द सूचर्स, रिमूव द सूचर, इट इज वेरी क्रूशियल. इसीलिए सर्कुलेज ऑपरेशन को हमेशा रिस्की बोला जाता है. एंड कोई भी मदर जो 35, 36 वीक के आसपास क्रॉस कर जाती है, डॉक्टर्स यूजुअली एडमिटेड इलेक्टिवली मदर को एडमिट करते हैं ताकि कभी भी मदर को अगर सपोज प्री टर्म लेबर पेन भी स्टार्ट हो जाए, वी कैन इमीडिएटली कट द सूचर्स, वी कैन रिमूव द सूचर्स. ऑलराइट, सो यू कैन रिमूव द सूचर एट 37 वीक ऑफ प्रेगनेंसी. अब एक और पॉइंट आपको बता देता हूं यहां पे. जनरली रिकरेंट अबॉर्शंस की मदर या जिस मदर का सर्कुलेज ऑपरेशन किया जाता है, सर्कुलेज ऑपरेशन में यूजुअली 37 वीक पे द डॉक्टर्स विल फॉलो द इंडक्शन ऑफ लेबर मेथड, दे विल फॉलो द इंडक्शन ऑफ लेबर. सो हियर डॉक्टर विल गो फॉर इंडक्शन ऑफ लेबर. ऑलराइट, सो सर्कुलेज ऑपरेशन में मैंने क्या बताया, द मैकडोनल्ड सूचर्स आर प्रिफर्ड, they are applied around 12 to 14 week of pregnancy. Once the mother start from the second trimester beginning, they will remove the suture 37 week of pregnancy because they will plan for induction of labor. वो plan करते हैं किस चीज का, induction of labor का. तो 37 week पे remove कर दिया suture को. अब उससे भी पहले remove करना पड़ सकता है, they have to remove before, अगर patient को क्या हो जाता है, labor pain start हो जाता है. That's all. So guys, that's all about the सर्कुलेज ऑपरेशन. अब सर्कुलेज ऑपरेशन में क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं, सर्कुलेज ऑपरेशन के क्या नुकसान हो सकते हैं. सर्कुलेज ऑपरेशन का कॉम्प्लिकेशन यह है कि सर्कुलेज ऑपरेशन कैन लीड टू सर्वाइकल रप्चर, इट कैन लीड टू सर्वाइकल रप्चर, इट कैन कॉज हैवी ब्लड लॉस, या आप ऐसा कह सकते हो सर्वाइकल टीयरिंग. अगर आपने सूचर टाइम पे रिमूव नहीं किए, मदर इज इन द लेबर पेन, इफ द मदर इज हैविंग सीवियर लेबर पेन, व्हाट विल हैपन, सर्विक्स विल बी रप्चर्ड या सर्वाइकल मसल्स विल बी इररेगुलरली टीयर्ड ऑफ. ऑलराइट, सो सर्वाइकल मसल्स के रप्चर होने या टीयर होने के चांसेस हमेशा बने रहते हैं. कौन सी सिचुएशन में, सर्कुलेज ऑपरेशन की सिचुएशन के अंदर. ऑलराइट, सो दैट इज द डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्पॉन्टेनियस अबॉर्शन. तो स्पॉन्टेनियस अबॉर्शन के हमने क्या क्या टाइप्स पढ़े, वी हैव स्टडीड रिगार्डिंग थ्रेटन्ड अबॉर्शन. थ्रेटन्ड अबॉर्शन में क्या होगा, अबॉर्शन की प्रोसेस स्टार्ट हुआ बट अभी भी चांस है, पूरे चांस है किस चीज के, प्रेगनेंसी को कंटिन्यू करने के. थ्रेटन्ड अबॉर्शन में इंटरनल ओवस क्लोज रहता है, बहुत ही कम ब्लीडिंग होता है, बहुत ही कम ब्लीडिंग होता है. फाइन, थ्रेटन्ड अबॉर्शन को मदर को रेस्ट देके, एक्सरसाइज को कम करके, कोइटस को बंद करके हम कंट्रोल कर सकते हैं. नेक्स्ट वन, इनएविटेबल अबॉर्शन. इनएविटेबल अबॉर्शन में अबॉर्शन की प्रोसेस स्टार्ट हो गया एंड एक ऐसी स्टेज पे मदर पहुंच गई जहां से हम वापस रिवर्ट नहीं कर सकते. यू कैन नॉट रिवाइव दिस प्रेगनेंसी, राइट, इस प्रेगनेंसी को हमें टर्मिनेट करना ही होगा. अगर 12 वीक से पहले है, यू हैव टू गो फॉर डायलेटेशन एंड इवैक्यूएशन. इफ इट इज आफ्टर 12 वीक, यू मे प्रिफर टू गो फॉर मिनी लेबर, जिसके बारे में हमने पहले डिस्कस किया था. नेक्स्ट, अगर इनएविटेबल अबॉर्शन को परफॉर्म नहीं किया या डायग्नोस नहीं किया, इट कैन बी ए सेप्टिक अबॉर्शन. चलिए अब बात करते हैं कंप्लीट अबॉर्शन की. कंप्लीट अबॉर्शन के बारे में मैंने आपको बताया था, इन दिस सिचुएशन द एंटायर प्रोडक्ट ऑफ कंसेप्शन दैट फ्लेसी मास विल बी एक्सपल्ड आउट कंप्लीटली, ये मदर का हिस्ट्री होगा. देन इंटरनल ओवस कैसा रहेगा, इंटरनल ओवस विल बी क्लोज. हाँ, वन थिंग आई फॉरगॉट टू टेल यू, इन इनएविटेबल अबॉर्शन जो पहले वाला था, इससे पहले वाला, उस सिचुएशन में फीटल हार्ट साउंड will be absent, internal ovaries will be opened, please remember internal ovaries will be opened, bleeding will be persistent and she will be having the pain. But in complete abortion, mother will have a very light pain, bahut hi kam spottings, matlab bahut hi kam bleeding and the ovaries is closed. To complete abortion mein ovaries kaisa hai, closed hai. Chaliye ab chalte hain incomplete abortion mein. Incomplete abortion guys, such a most common type of spontaneous abortion hai. इनकम्प्लीट अबॉर्शन कभी भी सेप्टिक शॉक या सेप्टिक अबॉर्शन में बदल सकता है. नेक्स्ट वन, इन द इनकम्प्लीट अबॉर्शन हाफ ऑफ द प्रोडक्ट हैज केम आउट एंड फ्यू ऑफ द प्रोडक्ट
कंसेप्चुअल प्रोडक्ट हो सकता है प्लेसेंटल मेम्ब्रेन या प्लेसेंटा स्टिल इनसाइड द यूट्रस. ओके, इसलिए हमने इसको क्या बोला, इनकम्प्लीट अबॉर्शन. नेक्स्ट वन, इन द इनकम्प्लीट अबॉर्शन द ओवस इज ओपन्ड. इंटरनल ओवस कैसा है, सर्विक्स का इंटरनल ओवस ओपन है, ब्लीडिंग अभी भी है, पेन भी है मदर को, कई बार फीवर भी आ सकता है. ऑल राइट, ये पॉइंट हो गया इनकम्प्लीट का. नेक्स्ट बात करते हैं सेप्टिक अबॉर्शन की. सेप्टिक अबॉर्शन के अंदर जब भी किसी अबॉर्शन में, एनी टाइम व्हेन अबॉर्शन हैव इन्फेक्शन, जब अबॉर्शन तो हुआ बट मदर को इन्फेक्शन भी हो गया, तो नाम क्या दिया आपने, सेप्टिक अबॉर्शन. सेप्टिक अबॉर्शन उसे कहेंगे व्हेन द मदर इज हैविंग अ टेम्परेचर मोर देन 100 डिग्री फारेनहाइट, शी इज हैविंग एब्डोमिनल पेन एंड ब्लीडिंग, शी इज हैविंग ए फाउल स्मेलिंग वेजाइनल डिस्चार्ज. ये क्राइटेरिया हो गए आपके किसके, सेप्टिक अबॉर्शन के. When the infection is spread to entire body, peritonitis हो रहा है, renal failure हो रहा है, urine output कम हो रहा है, blood pressure कम हो रहा है, तो हम उसे बोलेंगे grade 3 septic abortion, जो सबसे खतरनाक वाला होता है. Next one, septic abortion का main treatment क्या है, IV fluids plus antibiotics. दो points हो गए. अगर hypotension continue है हमें inotropes शुरू करने पड़ सकते हैं, like noradrenaline और dopamine. चलिए next point पे बात करते हैं missed abortion. मिस्ड अबॉर्शन का क्या मतलब होता है, मिस्ड अबॉर्शन को हम बोल सकते हैं सिनोनिम होता है, पर्यायवाची होता है, इट इज द साइलेंट मिसकैरीज या अर्ली फीटल डिमाइस. इसमें द फीटस इज एक्सपायर्ड, बेबी जो होता है उसकी डेथ हो जाती है कहां पर, इनसाइड द मैटरनल यूट्रस, बट मदर इज अनअवेयर, मदर को पता नहीं चलता है. हमें बेबी को एक्सपल्ड आउट करवाना पड़ता है या नेचुरली एक्सपल्सन का वेट करना पड़ता है 3 से 4 दिन तक, दैट इज द मिस्ड अबॉर्शन. यहां पे इन दिस कंडीशन मदर के अंदर जितने भी प्रेगनेंसी के जो सिम्टम्स थे, जो फिजियोलॉजिकल चेंजेस हो रहे थे, दे विल सेटल डाउन, फीटल मूवमेंट्स नहीं होंगे, फीटल हार्ट साउंड नहीं होगा, एब्डोमिनल गर्थ भी वापस धीरे धीरे कम होने लग जाएगी. दैट्स ऑल. नेक्स्ट द लास्ट बट वेरी इंपॉर्टेंट रिकरेंट अबॉर्शन, दैट इज द हैबिचुअल अबॉर्शन. व्हेन द अबॉर्शन इज कीप ऑन लाइक अकरिंग इन टू द मदर, लाइक 3 or more than 3 अबॉर्शन बैक टू बैक, 3 या 3 से ज्यादा अबॉर्शन अगर हो रहे हैं तो हम उसको हैबिचुअल या रिकरेंट अबॉर्शन बोलेंगे. गाइस, रिकरेंट अबॉर्शन के अलग अलग कारण हो सकते हैं, डिफरेंट वैरायटीज ऑफ कॉज हो सकते हैं. फर्स्ट ट्रेमेस्टर में मेनली बोला जाता है, फर्स्टली दे विल टेल दैट इडियोपैथिक अननोन कॉज, बिना किसी कारण के रिकरेंट अबॉर्शन हो रहे हैं, डॉक्टर्स को वर्कअप करना होता है उसके ऊपर टू डायग्नोस, बट यूजुअली डायग्नोस नहीं कर पाते हैं, दे विल कॉल एज इडियोपैथिक. नेक्स्ट वन द सेकेंड ट्रेमेस्टर, सेकेंड ट्राइमेस्टर के क्या कोज हो सकते हैं रिकरेंट अबॉर्शन के, द मोस्ट कॉमन कोज इज सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंसी. सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंसी, नाउ व्हाट इज द सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंसी, दैट इज लाइक फेलियर ऑफ द रिटेंटिव पावर ऑफ द सर्विक्स. सर्विक्स का जो रिटेंटिव पावर, होल्ड करने की जो कैपेसिटी थी, इट इज फेल्ड नाउ, द मसल्स आर वेरी वीक, दैट इज द सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंसी. इसके अलावा क्या कोज हो सकते हैं, एंडोक्राइन फैक्टर्स, यस डेफिनेटली, लाइक थायरॉइड डिसऑर्डर्स, थायरॉइड ऑटो एंटीबॉडीज का बनना जो फिटस को रिजेक्ट करती हैं, पॉसिबली डायबिटिक मेलाइटिस आल्सो. ऑलराइट, इसके अलावा एबी इनकॉम्पेटिबिलिटी, हस्बैंड इज द ए ब्लड ग्रुप एंड द वाइफ इज द ओ ब्लड ग्रुप एंड दे आर कीप ऑन हैविंग द मिसमैच एंड द प्रोडक्ट इज एक्सपेल्ड आउट. ऑलराइट, सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंसी को आप कैसे ट्रीट करोगे, कैसे मैनेज करोगे, सर्कल एज ऑपरेशन के द्वारा, जिसके बारे में अभी मैंने डिस्कस किया. मतलब 12 टू 14 वीक पे सर्विक्स को आपने सूचर किया, बाइंड अप किया, और 37 वीक पे आपने सूचर्स को खोल दिया. कौन सा सूचरिंग मेथड हम प्रोसीजर यूज करेंगे, मैकडोनाल्ड सूचर यूज करेंगे. 37 वीक पे भी प्रेफरली मेनली इंडक्शन ऑफ लेबर को फॉलो किया जाता है. सूचर शुड बी रिमूव्ड, अगर लेबर पेन पहले है तो पहले रिमूव करना है सूचर्स को. सूचर अगर रिमूव नहीं किया, आपने सर्विक्स के टांके नहीं खोले, तो क्या होगा, सर्विक्स विल बी रप्चर्ड, सर्विक्स फट जाएगा, मसल्स विल बी टीयर्ड, that is the complication of circulate operations. So guys, these are the different varieties, different types of spontaneous abortion.